हेलो फ्रेंड्स, आज मैं जिनसे मिलवाने जा रही हूँ ये हमारे नए हीरो हैं अनिल सर। और ये इंदिरा गांधी नेशनल ट्राइबल यूनिवर्सिटी में हॉर्टिकल्चर के इंचार्ज हैं। और मैं इसलिए इनसे बहुत ज़्यादा प्रभावित हुई कि मैं जब सुबह यहाँ वॉक कर रही थी तो ये खुद सफाई कर रहे हैं, तो मुझे लगा देखने से कि ये टीचर या प्रोफेसर हैं। फिर इनके साथ में देखा हमारे एक बहुत यंग से डायनेमिक स्टूडेंट त्यागराज, जो कि MBA कर रहे हैं। ही इज़ फ्रॉम केरला। और बहुत अच्छा लगा, काफ़ी साफ़ सुथरा, बहुत सुंदर कैंपस है और बहुत सारे पौधे हैं, पानी है। तो मैं सोच रही थी कि इसके पीछे कौन लोग हैं जो काम कर रहे हैं। और मैं आई एम वेरी फॉर्चुनेट कि मुझे अनिल सर मिले और मैं इनसे बात कर पा रही हूँ। तो हम सर से पूछते हैं, सर बताएंगे ये इंदिरा गांधी नेशनल ट्राइबल यूनिवर्सिटी इतनी सुंदर है कैसे, क्यों है। सर प्लीज़। इसका पूरा श्रेय हमारे प्रोफेसर टी.वी. कट्टीमनी जी जो वाइस चांसलर हैं उनको जाता है जी। बेसिकली क्या था कि जब हम लोग यहाँ कैंपस में आए तो इस कैंपस में सिर्फ 12 पौधे थे जो नेचुरल पौधे थे, जो अपने आप उगे हैं, किसी ने लगाया नहीं था उनको। प्रोफेसर टी.वी. कट्टीमनी जी यहाँ के बाद उन्होंने जो सबसे पहला काम किया, हाँ, उन्होंने यहाँ की सफाई पर ध्यान दिया। जी। और सफाई पर ध्यान देने के लिए सबसे अच्छा फार्मूला जो उनका था, हाँ, कि उन्होंने खुद कचरा बीनना शुरू किया। जी। इवन अपनी वाइफ के साथ मॉर्निंग वॉक पर निकलते, उनके हाथ में एक पैकेट होता, हाँ, और वो कचरा बीनते। उसे देखकर हम सब लोग सोचते कि जब एक वाइस चांसलर ये काम कर सकते हैं तो हम लोग क्यों नहीं कर सकते। जी जी। और मैं उनके नज़दीक आता चला गया, इस काम में मेरा भी इंटरेस्ट था। जी। इसके बाद उन्होंने मुझे हॉर्टिकल्चर इंचार्ज बनाया और मुझे ये जिम्मेदारी सौंपी कि अनिल, आप आज से कैंपस के अंदर हरियाली के लिए काम करोगे। जी। बेसिकली जितना भी एक्सपर्टाइज होता है जी, वो उनके द्वारा ही मिलता है। वो मोस्टली बहुत बड़े एग्रीकल्चरिस्ट हैं। हाँ हाँ हाँ। और वो एक्सपर्टाइज देते हैं, उस एक्सपर्टाइज को मैं फॉलो करता हूँ। सर कितने पौधे थे और अब कितने हैं? मैंने आपसे निवेदन किया कि 12 पौधे थे और अब कितने हैं? 32,000 से एवं पौधे हैं। और हम प्रयास ये कर रहे हैं कि इस सर्कमस्टांसेस में, यहाँ की मिट्टी में, हाँ, ऐसा कोई पौधा ना बचे जो यहाँ सरवाइव कर सकता और उसे हम ना लगाएं। जी, हमारे पास कम से कम 36 रेयर स्पीसीज हैं। हाँ। मैं हर्बल गार्डन है, हमारे पास 6 एकड़ में घास लगी हुई है। जी। 32,000 प्लांट हैं जो फलदार, ज़्यादातर फलदार हैं। हाँ। और इसके अलावा, क्योंकि सर कॉन्फ्रेंस में बोल रहे थे कि अगली बार आप यहीं के फल खाएंगे, ये सर ने बोला है। कट्टीमनी सर ने बोला है। 8 एकड़ में एक फ्रूट ऑर्चर्ड लगाया है जिसे हमने कबीर पार्क का नाम दिया है। ब्यूटीफुल। वहाँ पर सभी तरह के पौधे। मेरे बेटे का नाम कबीर है सर। बहुत अच्छा लगा जान के। जी। अच्छा, हाँ। यहाँ जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी वो थी कि पौधों को हम सींचे कैसे। जी। इसका सोल्यूशन सर ने ही निकाला। हाँ। STP का जो पानी है, हाँ, हम एक ड्रॉप पानी, पीने वाला पानी पौधों में यूज नहीं कर रहे हैं। जी जी जी। हम सिर्फ STP का पानी ले रहे हैं। जी। और इसके अलावा सर ने देखा कि यहाँ जो बोरवेल है रिचार्ज होते नहीं हैं, तो उन्होंने 3 पॉन्ड्स बनवाए। जी। एक तो मैं सर ये देख रही थी, हाँ, ये देखिए एक पॉन्ड, हाँ, एक सामने आपके, हाँ, सामने है। जी। इसके बाद एक जस्ट इसके नीचे है, वो काफी बड़ा है, इससे दुगना है। हाँ। और एक छोटा पॉन्ड है। हाँ। इसके अलावा वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम उन्होंने लगवाया। हाँ। हर बिल्डिंग में वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम लगवाया, छोटे छोटे गड्ढे खुदवाए, ताकि पर्याप्त मात्रा में पानी जो है जमीन के अंदर जा सके और बोरवेल हमारी चार्ज हो सके। उसका परिणाम ये निकला कि आज सिर्फ ना हम गर्मी भर पौधों के लिए पानी पा सकते हैं, हाँ, अपने उपयोग के लिए पानी पा सकते हैं, बल्कि आसपास के गांवों के भी जो बोरवेल थी वो रिचार्ज हो गए। और इसके अलावा हम सब्जी के मामले में भी लगभग 75% अपने उपयोग की सब्जियां हम कैंपस के अंदर उगा रहे हैं। इसके अलावा हमने यहाँ पर गोबर गैस संयंत्र भी लगाए हुए हैं। हाँ। केचुआ खाद बनाने का भी लगाया हुआ है। गोबर गैस भी यंत्र है? हाँ बिल्कुल। और केचुआ खाद भी है? केचुआ खाद का भी है। हाँ। है ना। तो ये सब चीज़ें जो हैं हम लोगों ne किया। हाँ। और ये तो मैं नहीं जानता कि कैंपस कितना सुंदर है, लेकिन बहुत सुंदर है सर, मैं बताती हूँ, बहुत सुंदर है। लेकिन मैं आपको एश्योर करना चाहता हूँ प्रोफेसर टी.वी. कट्टीमनी जी की तरफ से जी, कि हम इस कैंपस में जो अभी आप देख रहे हैं सिर्फ इसका 25% देख रहे हैं। सर मुझे लग रहा है आप दिखने में तो अभी बहुत यंग है, तो अगर जब आप रिटायर होंगे उससे पहले तो ये तो बहुत सुंदर हो जाएगा, क्योंकि टाइम बहुत है सर आपके पास। मैं निवेदन करूं, मेरा मानना ये है कि हम कुछ ऐसा करके जाएं कि जब पीछे मुड़ के देखें, हाँ, तो लगे कि मैं कुछ इस मिट्टी का कर्ज उतार सका हूँ। जी जी जी। हाँ। और ये मेरा सौभाग्य है कि मुझे वाइस चांसलर के रूप में प्रोफेसर टी.वी. कट्टीमनी जी मिले, नर्मदा मैया की गोद मिली। मैं अपने को सौभाग्यशाली मानता हूँ और 100% से ऊपर मैं समय देने का प्रयास करता हूँ। जी जी। और मैं किसी काम का शर्म नहीं करता। कचरा बीनना है, नो, हाँ हाँ, मेरे लिए बहुत अच्छा काम है। मुझे
अंदर से ऐसी फीलिंग आती है जब मैं कचरा बीनता हूँ कि मैं जैसे बहुत बड़ा आदमी हूँ। जी जी जी, ठीक है ना। हाँ, बहुत तो ये अच्छा सब चीज़ें, और ये मेरे अंदर नहीं थी, मेरे अंदर डाली गई जी। और उसका पूरा का पूरा श्रेय मैं अपने वाइस चांसलर प्रोफेसर टीवी कट्टीमनी को ही देना चाहता हूँ। जी सर, मैं बस आप थोड़ा आपको इधर मैं दिखा दूं, ये देखिए बहुत सुंदर पार्क है, ये अम्बेडकर पार्क है। अम्बेडकर पार्क है। इसके बाद मैंने आपको कबीर पार्क जी, इसके अलावा बीएड भवन के सामने पार्क, हाँ, एफसीएम के सामने पार्क, जी, स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स के सामने पार्क, जी, एडमिन बिल्डिंग जो है उसके सामने भी पार्क आपको जी जी। मिलेंगे। अच्छा सर, यहाँ अम्बेडकर की मूर्ति मैंने देखी जो कि बिल्कुल एक बहुत बड़े पौधे में से निकल रहे हैं। हाँ। मतलब ये मैंने कभी कहीं नहीं देखा। नहीं, ये एक कॉन्सेप्ट जो है, हाँ, काफ़ी स्टडी करने के बाद बनाया गया था। जी, अभी तक अंबेडकर जी के बारे में संविधान निर्माता और दलितों में चेतना के रूप में जाना जाता था। हाँ, लेकिन हम लोगों ने उनको इतने अच्छे पौधों के बीच में लगा के और उनकी मूर्ति को लगाया, हाँ, ताकि ये भी पता चल सके हाँ, कि उनका जो कॉन्सेप्ट था हाँ, वो सिर्फ उतना नहीं है, बल्कि बहुत हरियाली बड़ा के है, क्षेत्र में भी बहुत बड़ा है, वो विशद है। हाँ, वो हमारे विशद। जितने भी डैम बने हैं ना सर, जी जी उसमें भी अंबेडकर आर्किटेक्ट रहे हैं। जी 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 महिलाओं को जो आज मैटरनिटी लीव मिलती है, जी, उसमें बिल्कुल भी बिल्कुल अंबेडकर बिल्कुल आर्किटेक्ट रहे बिल्कुल हैं। बिल्कुल मजदूरों को आज हमें जो 5 डेज वीक मिलता है ना, बिल्कुल। संडे सैटरडे जी, हमें जी, जी। फ्री मिलता है, जी जी जी। ये भी अंबेडकर का। तो उनका तो जिंदगी के हर उसमें है। मेरा मानना है कि ट्राइबल यूनिवर्सिटी है, जी, ठीक है ना। हाँ। ऐसा नहीं है कि सिर्फ यहाँ ट्राइब्स आप पढ़ सकते हैं, जी, जी, सभी पढ़ सकते हैं, हाँ। लेकिन अगर ट्राइब पर बेस्ड है तो ट्राइब्स की पूरी चीज़ें हमारे सामने आनी जी चाहिए, जी। और ताकि वो मुझे आगे सक सके। बहुत अच्छा लगा सर आपसे मिलके। थैंक यू। और त्यागराज से मिलके, ही इज अ यंग ब्लड हाँ। एंड आई थिंक ही विल टेक इट दिस वीडियो टू ऑल ऑफ हिज फ्रेंड्स। एवरी सिंगल स्टूडेंट ऑफ दिस यूनिवर्सिटी मस्ट सी दिस, क्योंकि they must see that how beautiful this is there and they must contribute. मैं एक निवेदन करूँगा जी जी जी, कि मैं जो त्यागराज और हमने कचरा बिना है, हाँ, हाँ, त्यागराज उसको लेके आओ। हाँ, मैं इंडिया के सभी लोगों से, जी, जो भी लेके हमारे आओ। दर्शक है देख रहे कचरा हैं, लेके आओ आपका। जो हाँ, दर्शक देख रहे हैं, जी ये कचरा बीनना छोटा काम नहीं है, जी। ये बहुत बड़ा काम है। जी जी, इसको सम्मान दीजिए। हाँ, आप अगर किसी को प्रोत्साहित कर सकें तो बहुत बड़ी बात है, हाँ, हाँ। अगर नहीं कर सकते हैं तो स्वयं काम कीजिए, दूसरे लोग प्रोत्साहित हो जाएंगे। अच्छा सर, जब लोगों ने इंडिया में कचरा बीनना बंद कर दिया था तो कितनी गंदगी हो गई थी। बिल्कुल। हम सब जानते हमारे कैंपस में कचरा बीनने का काम ऑलमोस्ट बहुत, हैं। और उसे पैशन की तरह मैंने वीसी साहब को देखा है, आज सुबह मैं भी सारा कचरा बीन के आई हूँ जहाँ मैं रह रही हूँ। थैंक यू सर, बहुत अच्छा लगा। और ये वीडियो आपके लिए नहीं, पूरे देश के लिए, पूरी दुनिया के लिए इंस्पिरेशन है। थैंक यू सो मच। प्रणाम।